किया। सो अगेन आई एम वेलकमिंग टू यू ऑल इन अवर टू डे इंटरनेशनल वर्चुअल सिंपोजियम। दिस टाइम वी हैव सिक्स्थ इंटरनेशनल डे ऑफ योगा। सो ऑन द ओकेजन ऑफ सिक्स्थ इंटरनेशनल डे ऑफ योगा, शूलिनी यूनिवर्सिटी इज ऑर्गेनाइजिंग 2 days international virtual symposium. On 21st June, we have another program, but before that, we have 2 days ceremony. So that's why it's our second session. And in this session, we have Dr. Satish Dattatre Pathak. Sir has already joined us. Kindly accept our warm welcome, sir. Dr. Satish Dattatre Pathak is working as an assistant director at Scientific Research Cell, Kevaladham, Pune. And sir is also working as associate professor at College of Yoga, Kevaladham, Lonavala. It's also Pune and Maharashtra. So I have very well idea about the Kevaladham Institute. It is very, very authentic yoga institute, Kevaladham Yoga Sansthan. And it's established by Swami Kuvalyanand in 1924, if I'm right, Dr. Sam. So Dr. Satish Dattatre Pathak has a very, very, very huge background of degrees and experience. So let me explain within 1 minute. Dr. Sam is MBBS from Maharashtra University, MS General Surgery, Mumbai University, FCPS General Surgery, he is gold medalist, MNA MS General Surgery. Sir has organized so many workshops in the field of yoga. Worked at Department of Surgery, ESIS Hospital, Mulund, Mumbai. Sir is visiting operative surgeon, ordinary surgeon, Indian Cancer Society. Sir is faculty member of College of Physician and Surgeons, Mumbai. Faculty member, Kevaladham, Lonavala. So sir has very, very huge background. One more important thing. Dr. Satish Dattatre Pathak has started first time yoga OPD for patients in Maharashtra in various hospitals. Dr. Saab organized so many yoga workshops, not only in India, in abroad also, like Mauritius, New Jersey, USA, Dubai, New York, Kohler Hospital, Roosevelt, Iceland, New York, USA. Sir has taken so many lectures also on television and different channels in Texas, USA also. Sir published 4 books to propagate yoga science. So it's our great privilege that we have Dr. Satish Dattatre Pathak today. It's our great privilege. So kindly accept our warm welcome, Dr. Saab. Welcome in our session. Good afternoon, everybody. Namaskar. Hari Om. I will start with the prayer. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshwara, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmen Sri Gurave Namaha, Tasmen Sri Gurave Namaha. With due respect to Swami Kualananji and the Shulini University, Dr. Subodh, and all the yoga lovers and yoga students. My today's topic is little bit different, yoga and coronavirus. Because everybody is worried about the corona. Now, before going to the corona directly, we'll just discuss about few points. What has happened in the 21st century? There is a lot of pollution. The lifestyle has changed. Now, what is the new lifestyle? It's deviation from the nature. The atmosphere has changed because the factories and companies, there is a lot of pollution. The change in food habits. Hamare khane ki aadatein badal gayi hai. We are indulging in hoteling. Ghar ka khana pasand nahi karte, hotel ka khana zyada pasand karte aajkal. Usme bhi जंक फूड चाहिए, पैकेज फूड चाहिए। मुझे याद है जब मैं स्कूल में था 1964-65 में, उस समय यदि मेरा कोई क्लासमेट होटल में जाता होगा
तो मेरी मम्मी या नानी क्या कहती थी मालूम है, वो दोस्त के साथ मत जा। मतलब क्यों? अरे वो होटल में जाता है, बोले। मतलब उस जमाने में होटल में जाना बहुत बुरा माना जाता था, लेकिन आजकल क्या हो गया है, आजकल फैशन हो गई है। मंडे के दिन हम ऑफिस में आते हैं तो मंडे को सबसे पहले क्या पूछते हैं, अरे वीकेंड को तुम गए थे कि नहीं पिज्जा हट को, मैकडोनल्ड को? हम लोग गए थे चारों, भी मियाँ बीबी दो लड़के, हम चारों गए थे। 950 रुपये खर्चा हो गया, पेट नहीं भरा, फिर घर में आके खाना खाया, लेकिन गए थे क्योंकि इट हैज बिकम ए सिंबल, स्टेटस सिंबल। अभी उसके जो दुष्परिणाम है, उसके दुष्परिणाम आहिस्ते आहिस्ते हम लोगों को मालूम पड़ रहे हैं, फिर भी हम मानते नहीं है, समझता है लेकिन उलझता नहीं है। ये सब समझता है कि जंक फूड अच्छा नहीं है, नहीं खाना चाहिए, फिर भी सैटरडे आ गया कि मैकडोनल्ड को जाते हैं, तो ये बंद होना चाहिए। फिर लाइफस्टाइल चेंज। अभी आपके वहां पे कैसा माहौल है मालूम नहीं, लेकिन मुंबई में यदि आप किसी को पूछेंगे करे स्वास्थ्य के लिए तो कुछ करता है क्या, तो बोलेगा मुझे तो 7 बजे की लोकल पकड़ना है, मुझे 8 टाइम है, इज ऑल द टाइम बिजी। मॉर्निंग 7 बजे निकलता है, 9, 9:30 बजे ऑफिस पहुंचता है, फिर लिफ्ट से ऑफिस में जाता है, 10 से 5 एसी में काम करता है, 5 बजे फिर नीचे उतरता है लिफ्ट से, फिर ट्रेन से, बस से, 6:30-7 बजे घर आता है। घर आने के बाद थोड़ा नाश्ता लेता है, चाय पानी पीता है, फिर इडियट बॉक्स के सामने बैठ के थोड़े 2-4 सीरियल देखता है, न्यूज़पेपर देखता है, और फिर 8:30 बजे खाना खा के बोलते सो जाता है, बहुत थक गया, दिन भर बहुत काम किया। Have you done anything for exercise? Nothing. Have you done anything for your health? Nothing. फिर हेल्थ कैसी सवारेगी? फिर नो केयरिंग टू द फैमिली मेम्बर्स। आजकल हमें समय कहाँ है, हम दिन भर बिजी रहते, सवेरे 7 बजे जाते तो रात के 10 बजे आते, और फिर रात में आते सो जाते, तो वेर यू आर गिविंग टाइम टू योर फैमिली मेम्बर्स, यू डोंट हैव टाइम टू गिव द टाइम टू फैमिली मेम्बर्स। एंड ऑल द टाइम, आजकल जो नई बीमारी है, ऑल द टाइम ऑन मोबाइल। हमें घर में बैठते हैं फिर भी लड़का मम्मी को बोलता है, मम्मी मुझे भूख लगी है, जरा खाना परोसना, वो मोबाइल पे चैट करके बोलता है। तो ये सब आजकल का माहौल बदल गया है। 21वीं सदी में वी हैव फॉरगॉटन द होलिस्टिक अप्रोच, सर्वांगीण उन्नति का जो अभ्यास है हम भूल गए। हम क्या किया है मॉडर्न मेडिसिन ने, वी हैव डिवाइडेड द ह्यूमन बींग इन मल्टीपल पीसेस, ईच पीस इज ट्रीटेड बाय सेपरेट स्पेशलिस्ट विदाउट नोइंग व्हाट इज हैपनिंग विद द अदर पीस। हमारे पास कान का स्पेशलिस्ट है, आंख का अलग है, अतड़ी का अलग है, किडनी का अलग है, और सब लोग अलग अलग दवाएं देते हैं, और वो पेशेंट के अंदर जाके मारामारी करते हैं और फिर प्रॉब्लम होते हैं। बट योग हैज गॉट ए होलिस्टिक अप्रोच एंड दैट इज व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट। यदि योग का अभ्यास करेंगे, जो भी कुछ बेसिक मॉडल आपको सिखाया जाएगा वो करेंगे, तो आपके सभी सिस्टम सही ढंग से काम करेंगे और आप बीमार नहीं होंगे। 21वीं सदी इज कॉल्ड सेंचुरी ऑफ टेंशन, तान तनाव की शतक बताया गया है, और तान तनाव से होने वाली बीमारी का पहले क्या है, मेंटल टेंशन। उससे बीमारी क्या होती है, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, ओबेसिटी, कॉन्स्टिपेशन, अस्थमा, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज द साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स। और नेक्स्ट इज नाउ द कोरोना। अभी ये जो बीमारी देखी हमने, डायबिटीज, हाइपरटेंशन, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, ओबेसिटी, जैसे आपको मालूम है कि टाइफाइड होता है तो कोई जंतु से होता है, बैक्टीरिया से होता है, मलेरिया होता है तो कुछ जंतु से होता है, उसी प्रकार आपको मालूम है क्या कुछ डायबिटीज कैसे होता है, ब्लड प्रेशर कैसे होता है, कुछ जीवाणु है, कुछ बैक्टीरिया है, वायरस है, नहीं है, तो ये क्या है, साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर। हमने उसको बहुत अच्छा नाम दिया है, लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर डिसीजेस, साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर्स। इसलिए कहा गया है कि बिहाइंड एवरी डिसीज देयर इज अ कॉज और नो ड्रग कैन रीच दैट कॉज। हर बीमारी के पीछे कोई तो कारण होता है और कोई भी दवा वहां तक पहुंच नहीं सकती, वो क्या है, वो मन है। ऐसे मन को सेट्राइट करने के लिए कोई मार्ग है क्या, एलोपैथी में आप आ गए साइकेट्रिस्ट के पास, पेशेंट को लेके गए, वो गोली देगा, जब तक गोली का असर है सो जाएगा, गोली का असर खत्म हो गया जाग जाएगा, क्या कर रहा हूँ मैं, इधर क्या है, उधर क्या है, ऐसा पूछेगा। मतलब एलोपैथी में
मेंटल टेंशन के लिए इलाज नहीं है लेकिन योग में है. कैन वी ट्रीट मेंटल स्ट्रेस विद मेडिसिन? नो, बट वी कैन ट्रीट इट विद योग एंड दैट इज व्हाई द इम्पोर्टेंस ऑफ द योगा. अभी ये योग क्या है? आज हम इतने मॉडर्न हो गए, एडवांस हो गए, हम किसी को कहा क्या तुम योगा करोगे क्या? क्या है, हम चांद पे गए, मंगल पे गए, इतना एडवांस हो गए और तू ये फुसफुस करने को कहता है, कुछ समझता है क्या नहीं तुझे? बट योग जो है ये 5000 साल पुराना साइंस है. कई लोगों की ऐसी धारणा है कि योग करना मतलब जंगल में जाके बैठना, कच्चा फल खाना, पानी में खड़े रहना, रिटायर के बाद करना. ऐसा नहीं है, ये हमारे संसारी लोगों के लिए है. लेकिन ये हम ध्यान नहीं देते, भूल जाते हैं और वी डोंट रिस्पेक्ट द योगा. और इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारा योग जो है ना वो फॉरेन रिटर्न हो गया है. योग को अमेरिका का ए लग गया, रो योगा हो गया है और वो लोग इसमें पारंगत हो गए. दे आर वेरी मच एक्सपर्ट इन दैट. आप लोग पढ़ते होंगे तो आपने पढ़ा होगा कि कई आसनों का पेटेंट अमेरिका ने ले लिया है. लेकिन ये अपना है. ये क्यों हुआ? क्योंकि हम ध्यान नहीं देते, हम वी आर इग्नोरिंग इट, हम उसको तुच्छ मानते हैं. तो ऐसा नहीं होना चाहिए. योग कौन से भी एज का आदमी कर सकता है. एट एनी एज यू कैन प्रैक्टिस योगा. योग कहता है युवा वृद्धोक्ति वृद्धो वा व्याधि तो दुर्बलोपि वा अभ्यासात सिद्धि आपनोति सर्व योगेश्व तदिंद्रहा तंद्रिता. मतलब क्या, वो यंग हो, ओल्ड हो, वेरी ओल्ड हो, सीनियर सिटीजन हो, व्याधिग्रस्त हो, मतलब कोई बीमारी वाला हो, या वीक हो, दुर्बल हो, कोई भी हो योग कर सकता है. इसलिए इसके लिए कुछ बाउंड्री नहीं है. योग हैज गॉट ए प्रिवेंटिव एस्पेक्ट. यदि आप मेडिकल कॉलेज में जाते हो तो वहां पे अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, सर्जरी, मेडिसिन, गायनेकोलॉजी, पीडियाट्रिक्स. वहां पे वो बीमारी के पेशेंट आते हैं, उनका इलाज किया जाता है. वहां पे और एक डिपार्टमेंट है, उसका नाम है PSM, प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन या कम्युनिटी मेडिसिन. उसका काम क्या है? बीमारी का कारण ढूंढ निकालना और उसका इलाज करना. उनका वृद्धवाक्य क्या है? प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर. रोग का सबसे अच्छा इलाज क्या है? तो रोग होने न दे, यही सबसे अच्छा इलाज है. तो ऐसे रोग प्रतिबंधक तत्व के ऊपर हमारे मॉडर्न मेडिसिन का एक डिपार्टमेंट काम करता है. उसी तत्व के ऊपर ये योग का अभ्यास है. मैं हमेशा एक उदाहरण देता हूँ. ये हिल टॉप है, हम यहाँ पे घूमने के लिए आते, पिकनिक के लिए आते, और यहाँ से कोई नीचे गिर गया तो हमने यहाँ पे बड़ा हॉस्पिटल, एम्बुलेंस, डॉक्टर्स, इंस्ट्रूमेंट, इसके लिए 10-15 लाख खर्चा करके रखा है. यदि यहाँ पे हम फेंसिंग करेंगे तो यहाँ पे कोई नीचे गिरेगा ही नहीं और ये सब जरूरी नहीं पड़ेगी. तो ये जो रोग प्रिवेंटिव एस्पेक्ट है, मेजर है, उसी प्रकार योग प्रिवेंटिव एस्पेक्ट है. योगा से क्या होता है? इट चेंजेस योर एटीट्यूड टुवर्ड्स एनी इवेंट इंसिडेंट्स. यू मे नॉट रिएक्ट एडवर्सली और निगेटिवली और देयर मे नॉट बी सीवियर रिएक्शन टू द एक्शन. वेयर टू इंटरवीन? एनी टाइम यू कैन प्रैक्टिस इट. By practicing yoga, what happens? It sets the biological clock of your body in such a way that you are healthy. And if something goes wrong, you can add some more kriyas. So that is the beauty of the yoga. Now, little bit. This yoga is not a mystic. It is a science. So just to for you people who those who are not been much into the yoga, you must have read the Shata Chakras. You must have seen this picture. Is it imaginary? Sages have written book. They said here is Ajna Chakra, here is Vishuddha Chakra. I have read it and I am telling you. Is it imaginary? Or is it there in our body? It is there in our body. I have seen the medical correlation. I will show you. This is the Muladhara Chakra. From medical point of view, it is called pelvic plexus. This is pelvic plexus. This is medical depiction and this is the yogic depiction. How many petals are there? 4. Swadhisthan chakra pedu ke sthan pe hota hai. Doctori bhasha mein usko aortic plexus kehte hai. Ye doctori bhasha ka chitra hai aur ye rishi muni ne nikala chitra. Dal kitne? 6. Iska mahatva main aakhir mein bataunga. Manipur chakra nabhi ke paas hota hai. Doctori bhasha mein usko solar plexus kehte hai. Ye doctori bhasha ka chitra hai aur ye rishi muni ne nikala chitra hai. Dal kitne hai? 10. Anahat chakra डॉक्टरी भाषा में उसको कार्डियक फ्लेक्सस कहते हैं. ये डॉक्टरी भाषा का चित्र है और ये ऋषि मुनि निकाला चित्र है. दल कितने हैं?
16 सॉरी दल कितने हैं 12। विशुद्ध चक्र, मणिपुर चक्र एट द अम्बलिकस नाभि के प्लस होता है उसको सोलर फ्लेक्सस कहते हैं। अनाहत चक्र एट द सेंटर ऑफ द फोरहेड उसको कार्डियक फ्लेक्सस कहते हैं। ये डॉक्टरी भाषा का चित्र है और ये योग के भाषा के चित्र है। दल है 12। गर्दन के पास विशुद्ध चक्र होता है डॉक्टरी भाषा में उसको सर्वाइकल फ्लेक्सस कहते हैं। डॉक्टरी भाषा के चित्र यहाँ पे नहीं बताया, योग की भाषा का चित्र इस प्रकार है। दल कितने हैं 16। भ्रुकुटि के मध्य में यहाँ पे आग्नेय चक्र होता है डॉक्टरी भाषा में उसको ऑप्टिक थैलेमस ऑप्टिक चियास्मा कहते हैं। ये डॉक्टरी भाषा का चित्र है और ये ऋषि मुनि ने निकाला चित्र। दल कितने हैं 2। यहाँ पे ब्रांचेस कितने हैं 2। उसी प्रकार जो पहले हमने दल देखे जहाँ पे 10 ब्रांच 10 दल 12 दल 6 दल 4 दल थे, तो फ्रॉम मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू वी हैव सीन दैट सेम नंबर ऑफ ब्रांचेस आर देयर। सो सेजेस व्हेन नोइंग द ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी एंड दे हैव डिवाइस्ड द योगा इन सच अ वे दैट इफ यू प्रैक्टिस रेगुलरली यू कैन कीप योरसेल्फ हेल्दी। ये रीढ़ की हड्डी है वर्टिबल कॉलम और इसके बाद ये चक्रों की चेन है और यहाँ से जो नसें निकलती है अलग अलग इंद्रियों को नियंत्रित करती है। कौन से इंद्रिय है? ये आंख का चित्र है, ये शलाकार ग्रंथि, ये फेफड़ा है, हृदय, जठर, लीवर, स्प्लीन, पैंक्रियास, स्वादुपिंड, छोटी आंतड़ी, ये है बड़ी आंतड़ी और ये मूत्रपिंड। इन सभी इंद्रियों को इन चक्रों के द्वारा नियंत्रित किया जाता है नसों से। अभी कोई किसी कहेगा कि कल मैं जरा पार्टी में गया था, बहुत ज्यादा खाना खा गया, तो आज मैं सवेरे कुछ खाया नहीं और लंच में भी मैं सिर्फ राइस और छाछ लिया। किधर तकलीफ है? यहाँ पे खराबी है। किसी को दमा है उसको पंप इस्तेमाल करना पड़ता है, कहाँ पे खराबी है? फेफड़े में खराबी है। किसी का हार्ट प्रॉब्लम है, हार्ट अटैक आया था, कहाँ पे खराबी है? हार्ट में खराबी है। किसी को किडनी प्रॉब्लम है, डायलिसिस करना पड़ता है हफ्ते में 2 बार, कहाँ पे खराबी है? किडनी में खराबी है। मतलब यदि इसी में से कोई एक इंद्रिय सही ढंग से काम नहीं करता होगा तो हम बीमार कहलाते हैं। यदि ये सभी इंद्रिय सही ढंग से काम करते होंगे तो हम बीमार नहीं होंगे। यदि ये कब बीमार नहीं होंगे? जब नियंत्रण सही होगा। नियंत्रण कब सही होगा? जब ये चक्र सही ढंग से काम करते होंगे। इन चक्रों को कार्यान्वित करने के लिए हम ओंकार का ध्यान करते हैं। हम क्या करते हैं? कैसा ओंकार? पहले सांस छोड़ते हैं फिर भरते हैं। ये जो वाइब्रेशन जनरेट होते हैं ये उस वाइब्रेशन इन चक्रों को कार्यान्वित करते, चक्र सही ढंग से काम करते, नियंत्रण सही होता है, इंद्रिय सही ढंग से काम करते और हम बीमार नहीं होते। तो ये योग शास्त्र का महत्व है। डॉक्टर हर्बर्ट बेंसन ही इज अ साइंटिस्ट, ही हैज डन रिसर्च ऑन ओंकार एंड ही सेड ओंकार अ डे कीप द डॉक्टर अवे। अभी थोड़ा और साइंटिफिक थोड़ी बातें बताता हूँ। ये हार्ट का चित्र है, इसमें 4 चेम्बर्स होते हैं, पूरे शरीर का अशुद्ध रक्त ये 2 वाहिनी से यहाँ पे आता है, यहाँ से राइट वेंट्रिकल में आता है, यहाँ से पंप होकर दोनों बाजू से फेफड़े में जाता है, शुद्धिकरण होता है, शुद्ध होने के बाद यहाँ पे आता है, यहाँ से लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है और लेफ्ट वेंट्रिकल से ये सबसे बड़ी रोहिणी से या एओर्टा से पूरे शरीर को सप्लाई किया जाता है। जब ये पंप सही ढंग से काम करता है तो शरीर के दूर के इलाकों को खून का सप्लाई सही होता है। यदि ये पंप सही ढंग से काम नहीं करता होगा तो क्या होगा? यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे खून का इलाज, खून का सप्लाई बराबर नहीं होगा। तो ये हार्ट सही ढंग से चलने के लिए उसको भी तो पेट्रोल की जरूरी है। वो कहाँ से होता है? दीज आर द कोरोनरी आर्टरीज दीज सप्लाई ब्लड टू द हार्ट। यदि ये कोरोनरी आर्टरी में ब्लॉक हो गया तो ये देखो आप, ये पूरा पार्ट पूरा ब्लैक हो गया, तो हम क्या कहते हैं? उसको हार्ट अटैक आ गया और फिर उसको एडमिट करते हैं, फिर स्ट्रेस टेस्ट करते हैं, ट्रेडमिल टेस्ट करते हैं, फिर एंजियोग्राफी करते हैं और एंजियोग्राफी ब्लॉकेज हो गए तो बाईपास करते हैं। ये एक एंजियोग्राफिक पिक्चर है, एक सदग्रस्त को अटैक आया था, उन्होंने उसके बाद में एंजियोग्राफी की थी। दिस इज वन कोरोनरी आर्टरी, दिस इज अनदर कोरोनरी आर्टरी और ये काले रंग का एक ब्लॉक है, ये दूसरा ब्लॉक है। ये 2 ब्लॉक होने की वजह से इन सदग्रस्तों को बाईपास करने के लिए कहा गया था। तो 1 साल उन्होंने साधना की, 1 साल के बाद देखो ये जो ब्लॉक यहाँ से यहाँ तक था ये इतना ही बचा और ये पूरी मात्रा में गायब हो गया। उसी प्रकार ये साधक को एक छोटा ब्लॉक था उसको बलून एंजियोप्लास्टी करने के लिए कहा गया था। उन्होंने 1 साल साधना की, 1 साल के साधना के बाद देखो यहाँ पे पूरा ब्लॉक गायब हो गया। मतलब यदि हम योगा का अभ्यास नियमित करेंगे तो बाईपास को भी हम बाईपास कर सकते हैं।
उसी प्रकार मधुमेह डायबिटीज, इसका एक उदाहरण आपको दिया है। तो फास्टिंग सुबह के भूखे पेट की शुगर 207 थी और खाना खाने के बाद 353 थी और उसको डायोनिल गोली एक सबर एक शाम को चालू थी। उसने योग का अभ्यास किया और एक दो साल के बाद देखो उसकी ब्लड शुगर जो है एकदम नॉर्मल हो गई। आप कहेंगे कि उसको हमने शायद गोली का डोज बढ़ाया होगा, तो यहाँ पे देखो नो मेडिसिन मतलब उसकी पूरी मात्रा में गोलियां बंद हो गई थी। अभी हम ज्यादा मात्रा में कोरोना के ऊपर बात करेंगे। अभी कोरोना कैसे होता है, हाउ यू गेट द डिसीज, द वायरस, कोरोना वायरस जो है वो म्यूकस मेम्ब्रेन जो मुंह के अंदर या नाक के अंदर जो आवरण होता है उसको कहते हैं म्यूकस मेम्ब्रेन। तो वहां पे जब उसका अटैक होता है तभी हमें इन्फेक्शन होता है। तो ये कहाँ पे होता है, नाक में होता है और फिर ओरल कैविटी में होता है। वहां से वो कहाँ जाता है, आगे जाता है ट्रकिया में जाता है, फिर आगे लैरिंग्स में जाता है, फिर और नीचे जाता है, फिर फेफड़े में जाता है, फिर वायुकोश में जाता है। अभी जब यहाँ पे होता है तो क्या होता है, राइनाइटिस, मतलब सर्दी जुकाम के जैसा होता है, नाक में पानी बहता है, फिर गले में पहुंच गया वो तो हम क्या होते हैं, गले में खराश बोलते हैं, सोर थ्रोट हो जाता है, फिर नीचे गया लंग तो न्यूमोनिया होता है, ARDS, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। अभी ये क्यों होता है, अभी ये बरसात का मौसम शुरू होने वाला है तो आप देखेंगे, अनुभव होगा आपको भी इतने सालों से कि जब बरसात शुरू होती है तो आपके इलाके में इन्हें गुने 5-10 लोगों को सर्दी जुकाम होता है। सबको क्यों नहीं होता है, सभी तो वही एरिया में रहते हैं, लेकिन सिर्फ 5-10 लोगों को इसलिए होता है कि इनकी इम्यूनिटी डाउन है, लो है, इनके जो नेजल म्यूकोजा है वो इतनी स्ट्रांग नहीं है कि ये जो वायरस आता है अटैक करता है तो उसको मार के वापस भेज दे। तो ये जो है इसकी वजह से हमें इन्फेक्शन होता है। तो या तो वायरल डोज हायर होगा, मतलब ये जो कीटाणु है वो एकदम ज्यादा मात्रा में आए होंगे तुम्हारे नजदीक, कोई समझा आपके बाजू में कोरोना का पेशेंट था और उसने बड़ी छींक मारी और बहुत सारा बलगम निकला या फवारा निकला और वो तुम पूरा इनहेल किया, तो क्या होगा, यू विल गेट ए वेरी गुड डोज ऑफ द वायरस। तो आइदर इट मे बी बिकॉज ऑफ द हायर वायरल डोज और इट मे बी लो इम्यूनिटी। अभी लो इम्यूनिटी कहाँ पे होती है, पहले नासिका में। ये आवरण यदि स्ट्रांग होता तो ये वायरस यदि आता तो भी उसको फेंक देता था, या जनरल इम्यूनिटी। जब ये वायरस यहाँ से आगे जाता है फिर खून में जाता है, फिर खून से सभी सिस्टम में जाता है, तो सभी सिस्टम यदि अपने इम्यूनिटी अच्छी होगी तो कुछ तकलीफ नहीं होगी, लेकिन इम्यूनिटी कम होगी तो बीमारी हो जाएगी, एंड दैट इज व्हाई द रीजन इज इम्यूनिटी। अभी इफेक्ट क्या होता है, इट अफेक्ट्स द श्वसन संस्था, हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम पूरी मात्रा में खराब हो जाती है। आपने पेपर में पढ़ा होगा कि वो लंग्स पूरे खराब हो जाते हैं, न्यूमोनिया हो जाता है, और दिस इज एट फिजिकल लेवल, शारीरिक स्तर पे हो गया कि नासिका में हो गया, गले में हो गया, फेफड़े में हो गया, और ज्यादा ही बढ़ते गया तो सब मल्टीपल ऑर्गन फेल्योर हो गया। और मेंटल लेवल पे इट डिस्टर्ब द माइंड, यू फील अनसेफ। अभी लॉकडाउन बंद हो गया, अनलॉकडाउन चालू हो गया है, तो आप जब बाहर जाते हो तो सामने कोई भी आया तो आप पहले अरे इसको कोरोना तो नहीं है ना, पहला सवाल आपके मन में आने वाला है। फिर आप क्या करेंगे, जरा दूर से जाने का उससे, फिर मुझे तो नहीं हुआ ना, मैं तो उससे उसके काफी दूर से गया लेकिन उसने जोर से सीख मारी थी, फिर वो मैं इनहेल किया क्या, मुझे हुआ है क्या। और जब ऐसे सोचते हैं ना तो हो जाता है। कभी कभी ऐसे एक उदाहरण में देता हूँ गम एज ए फन, किसी आदमी को आप बोलो अरे तो आज का बीमार है क्या, तबीयत ठीक नहीं क्या, और फिर क्या करो, और 3-4 दोस्त को बोलो, उसको बोलो जाके उसको बोल अरे क्या हो गया तेरे को, तबीयत खराब है क्या, वो शाम तक बीमार हो जाता है। द वे यू थिंक यू बिकम, क्योंकि जब ऐसा दिमाग में आ गया कि अरे मैं बीमार है, वो कोरोना का पेशेंट मेरे बाजू से गया था, तो एक भी सीख अपने को आया तो अरे मेरे को कोरोना हो गया। तो ये जो माहौल है, दिस इज जैसे मन सोचता है वैसे होता है, फिर वैसे हार्मोन सीक्रेट होते हैं और फिर तकलीफ होती है, देन यू फील अनसेफ, फिर मृत्यु का भय लगने लगता है, और फिर ही गोज इन एंग्जाइटी डिप्रेशन। अभी इसमें योग की ट्रीटमेंट क्या है,
अभी फॉर फिजिकल इम्प्रूवमेंट मतलब हमें क्या सुधार करना है, पहले रेस्पिरेटरी सिस्टम नासिका से लेके तो फेफड़े तक, तो ये नासिका के अंदर जो आवरण है वो इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि ये कोरोना आया तो भी उसको पकड़ने नहीं देगा, उसको बाहर फेंक देगा. इट शुड बी स्ट्रांग इनफ. फॉर दैट व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू डू जल नीति. अभी जल नीति कैसे करते हैं, नीति पॉट होता है उसमें गर्म गुनगुना पानी लेते हैं, उसमें थोड़ा नमक डालते हैं और फिर नासिका को एक इस तरह लगा के दूसरे बाजू से पानी बाहर आता है. अभी इससे कैसे लाभ होते हैं आगे एक्सप्लेन करेगा. फिर दूसरी क्या है, कपालभाती. कपालभाती कैसे करते हैं, नॉर्मल इनहेलेशन फोर्सफुल एक्सहेलेशन, इस प्रकार करना है. जब कपालभाती करते हैं तो हमारे पेट का नाभि के नीचे का हिस्सा ही सिर्फ हिलता है, बाकी नहीं हिलता है. फिर सूर्य भेदन, राइट से सांस भरो लेफ्ट से छोड़ो, भस्त्रिका, सिंह मुद्रा और भ्रामरी, ये योगिक क्रिया करेंगे जिसके जरिए यहां से यहां तक जो सिस्टम है सुधरने को मदद होगी. फिर फॉर फिजिकल इम्प्रूवमेंट ऑल्सो ऑफ द लंग्स एंड इन जनरल, तो उसमें क्या क्या है, ऐसे आसनों का अभ्यास करना है जो आसन का अभ्यास करने से हमारे जो फेफड़े है, कहाँ पे फेफड़े, हमारे छाती के पिंजरे में, तो उनको जब भी उसको स्ट्रेच किया जाएगा, थोड़ा प्रेस किया जाएगा, तो उसकी कैपेसिटी बढ़ेगी, क्षमता बढ़ जाएगी. उसके लिए कौन से आसन है, अर्धहलासन, क्रोकोडाइल पोजेस, भुजंगासन, नौकासन, शलभासन, धनुरासन, वक्रासन, गोमुखासन, ताड़ासन. सिंपल है, बैठे बैठे तुम जैसे हाथ ऊपर करो, क्या हो गया, ताड़ासन खड़े रह के कर सकते, पर्वतासन बैठ के कर सकते, हाथ ऊपर लिया, क्या हो गया, ये जो छाती का केज है उसका डायमीटर बढ़ गया. तो क्या होगा, हमें ज्यादा सांस भरने को भरने से भर सकेंगे. ज्यादा सांस भरेंगे तो ऑक्सीजनेशन अच्छा होगा, ऑक्सीजन अच्छा हो जाएगा तो हमारे शरीर के सभी इंद्रियों को सही ढंग से ऑक्सीजन मिलेगा. साइड बेंडिंग चक्रासन इन स्टैंडिंग पोजिशन, ऑल विल हेल्प टू इम्प्रूव द जनरल हेल्थ इन पर्टिकुलर. अभी योगिक ट्रीटमेंट इन कोरोना टू रिलीव द मेंटल टेंशन विच इज मोस्ट इम्पोर्टेंट. ये मानसिक तान तनाव कैसे जा सकता है, हमने पहले देखा कि वो कुछ गोली खा के उससे असर नहीं होता है, तो इसके लिए हमने बताया है प्राण धारणा दैट इज ब्रेथ अवेयरनेस, सांस के ऊपर ध्यान देना है, सिर्फ आग बंद करो और सिर्फ श्वास प्रश्वास की तरफ देखो कैसे सांस आता है कैसे जाता है. फिर क्रिया योग जिसमें अनुलोम विलोम 10 बार, ओंकार 10 बार और गायत्री का उच्चारण 10 बार. जिनको ओंकार करने से ओंकार के नहीं कर सकते तो उनके आमीन या आमीन भी दिया है और गायत्री के बजाय दूसरा सिमिलर मंत्र जो उनके रिलीजन का है, जैसे ओंकार मंत्र है और मुस्लिम का एक मंत्र है, अभी मेरे पास यहाँ पे नहीं है, उसका उच्चारण 10-10 बार करना है. एंड देन केवल अधम टेक्निक ध्यान मेडिटेशन विच इज स्टार्टिंग विद द आई क्लोजर टेक्निक. दीज आर द फ्यू थिंग्स विच विल इम्प्रूव योर मेंटल स्टेटस. With breath awareness, मतलब क्या करना है, हमें सिर्फ श्वास प्रश्वास के ऊपर ध्यान देना है. ऐसे देना है, आंख बंद करो और सिर्फ श्वास प्रश्वास के ऊपर ध्यान दो. जो श्वास हम भरते हैं वो कहाँ पे आता है, पहले हमारे अपर लिप के वहां पे लगता है या नासिका के एंट्री पे लगता है या नासिका के अंदर लगता है, जहां पे आपको उसका स्पर्श महसूस होता है वहां पे ध्यान दीजिएगा. Just concentrate. हमें श्वास की गति को बदली करना नहीं है, उसकी गति कम नहीं करना है, बढ़ाना नहीं है. जैसे आता है आने दो, जैसे जाता है जाने दो. You are just witnessing it. हम सिर्फ साक्षी भाव से देखेंगे. ऐसा करने से मन शांत हो जाता है, विचारों की श्रृंखला कम हो जाती है और ये सब खेल जो है ना, ये विचारों की श्रृंखला की वजह से. यदि मन शांत हो गया, विचारों की श्रृंखला कम हो गई, तो जो मेंदू में से अलग अलग हार्मोन्स तैयार होते हैं उसका सिक्रेशन कम हो जाएगा और हमें तकलीफ नहीं होगा. फिर दूसरा है कि वॉच द मिड पॉइंट ऑफ द ब्रेथ. समझो ये नहीं जमा तो दूसरा है, जो सांस हम भरते हैं उसकी लेंथ कितनी हो देखो और उसका मिड पॉइंट पकड़ने की कोशिश करो, उसके ऊपर ध्यान दो. और तीसरा पॉइंट फील द टच, कहाँ पे हमें उसका स्पर्श महसूस होता है. तो ब्रेथ अवेयरनेस, इससे क्या होगा, मन शांत हो जाएगा, रेस्पिरेटरी रेट कम हो जाएगा, माइंड डिस्टर्ब नहीं रहेगा, तो ऑक्सीजन पावर इंप्रूव हो जाएगी,
will not become panicky by अरे वो मेरे सामने था, वो कोरोना का पेशेंट था क्या, फिर मुझे होगा क्या, नहीं नहीं वो तो दूर था और मैं तो आई एम टेकिंग ऑल द केयर ना, तो why I should bother, ये मन में आ जाएगा. Then parasympathetic activity will be more and sympathetic activity will be less, adrenaline secretion will be less and it will be stop. अनुलोम विलोम यहाँ पे हम कैसे करते हैं, राइट नॉस्ट्रिल बंद करके लेफ्ट से सांस भरेंगे, बंद करके राइट भरेंगे, फिर राइट से भरेंगे, लेफ्ट से छोड़ेंगे, इस प्रकार हमें 10 बार करना है. फिर ध्यान या मेडिटेशन, वी कॉन्सेंट्रेट ऑन ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द बॉडी टू हीलिंग. Sorry, sir. Sir, someone disturbing us. Yeah. Please, Radha Singla and Radhika Shithole, please mute yourself. And those are also not mute. जो लोग mute नहीं हैं, अपने आप को please mute करिए. आपके यहाँ से बहुत शोर आ रहा है. Sorry, sir. Sorry, I disturb you. Please continue, sir. Please. Body heals on its own. I am audible properly? You yes, audible. The बहुत बढ़िया चल रहा है. Thank you. बहुत अच्छा चल रहा है. Develop the self confidence. आपके कॉन्फिडेंस में कॉन्फिडेंस आ जाता है कि नहीं नहीं मुझे कुछ होने वाला नहीं, मैं सब प्रिकॉशन ले रहा हूँ, योगा कर रहा हूँ, तो मुझे फिक्र क्या है, आई नीड नॉट वरी. तो ये कॉन्फिडेंस आपको मेडिटेशन करने से आएगा. योगा इम्प्रूव इम्यूनिटी. अब ये जनरल इम्यूनिटी एंड लोकल इम्यूनिटी, लोकल एंड जनरल सिस्टमिक. अभी ये जो सिस्टमिक है वो एट सेलुलर लेवल ऑल्सो, सेल पेशी के लेवल पे भी हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है. इसका हमने कबीरधाम में अभ्यास किया है, विच इम्प्रूव द बैलेंस. योगा इम्प्रूव द बैलेंस बिटवीन द प्रो इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइंस एंड इन्फ्लेमेटरी एंटी इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइंस. प्रो मतलब क्या है, जब कोई कीटाणु बैक्टीरिया हमारे शरीर में जाते हैं तो शरीर का रिस्पॉन्स करके ये प्रो इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइंस तैयार होते हैं. एंड देर आर एंटी इन्फ्लेमेटरी, मतलब ये इन्फ्लेमेशन, ये जो बाहर का अटैक है उसको रोकने के लिए जो रहते हैं उसको कहते हैं एंटी इन्फ्लेमेटरी. ये दोनों में जब बैलेंस होता है तो हमें बीमारी नहीं होती है. तो हमने ये देखा है इंडस्ट्रियल वर्कर्स में जिनको पोल्यूशन होता है, काम का स्ट्रेस रहता है, तो उनके जो प्रो इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइंस वो ज्यादा मात्रा में थे. उनको हमने 3 महीने योग का अभ्यास दिया और 3 महीने के योग के अभ्यास के बाद में देखा कि एंटी इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइंस बढ़ गए, प्रो इन्फ्लेमेटरी कम हो गए और उनको सेंस ऑफ वेलबींग आ गया. They thought they are feeling better. It helps in downgrade the and inhibit the expression of several pro-inflammatory cytokines. Pro-inflammatory cytokines जो है, जो खराब cytokines है, उनको दबा देता है, उनको मार देता है. It happens through the psychoneuroimmunology, which helps in enhancing the anti-inflammatory response. अभी हम दो क्रिया के बारे में scientific explanation लेंगे, क्योंकि जल नीति करने से बताया कि इम्यूनिटी बढ़ती है, लेकिन कैसी बढ़ती है, तो उसके लिए हम जरा दो ये देखेंगे. जल नीति कैसे करने का मैंने आपको बताया था. अभी ये करने से क्या लाभ होते हैं, तो ये नाक का कट सेक्शन है या ऐसा कट लिया है तो पानी एक बाजू से अंदर जाएगा, दूसरे बाजू से बाहर आएगा. ये मार्ग पूरा साफ सुथरा होगा, इसमें जहाँ कचरा अटका होगा बाहर फेंका जाएगा. यदि कचरा बाहर फेंका गया, मार्ग पूरा क्लियर हो गया, तो हमें सांस लेने में दिक्कत नहीं आएगी. अभी सर्दी जुकाम होता है फिर कौन क्या कहता है, मेरी राइट नॉस्ट्रिल बंद हो गई. क्यों बंद हो गई, क्योंकि ये राइट नॉस्ट्रिल के अंदर ये जो आवरण है इसके ऊपर इन्फेक्शन की वजह से सूजन आ गई, इसलिए ये बंद हो गई. अभी हम जल नीति करते हैं. जल नीति में हमने क्या बताया था आपको कि नेति पॉट है, उसमें गर्म गुनगुना पानी लिया है, उसमें थोड़ा नमक डाला है. अब ये थोड़ा नमक क्या करेगा, यदि आप घर में एक कटोरे में नमक रखेंगे टेबल के ऊपर तो क्या होता है, देखो 1 घंटे में वो गीला हो जाता है. क्यों, क्योंकि वो एटमॉस्फेयर से बाष्प खींच लेता है. उसी प्रकार जब आप जल नीति करेंगे तो नीति वाटर में जो सॉल्ट है वो सॉल्ट इस आवरण में जो सूजन आई है, नाक ब्लॉक हो गया है, वो पानी खींच लेगा, सूजन कम हो जाएगी एंड योर नोज विल बिकम क्लियर. सो ये फायदा हमें जल नीति करने से होता है. फिर और एक फायदा है, जस्ट दिस इज इम्पोर्टेंट फ्रॉम कोरोना पॉइंट ऑफ व्यू. दिस इज द साइनस, दिस इज वन साइनस, दिस इज अनदर साइनस. There are 2 frontal sinus, then 2 maxillary sinus and 2 ethmoidal sinus. ये क्या है? This is small closed room. This is lined by mucous membrane which secretes water and this water cleans all these walls and throw out this dirty water through this window into the nose.
Suppose this window gets closed, what will happen? This dirty water will get collected over here. यहाँ पे आप दिख रहा है, और फिर उसको साइनस की तकलीफ होगी. साइनस के पेशेंट को पूछो तुम्हें क्या तकलीफ है, वो क्या बताता है, मुझे यहाँ पे भारी लगता है, यहाँ पे भारी लगता है. क्यों? क्योंकि गंदा पानी जमा हो गया है. अभी वो मेरे पास हॉस्पिटल में आएगा तो मैं क्या करता है, एंट्रल पंक्चर करते हैं. हम एक यहाँ से एक मेटल ट्यूब अंदर डालते हैं नासिका से, और इसको छेद देते हैं और ये गंदा पानी निकाल देते हैं. इसको कहते हैं एंट्रल पंक्चर. अभी ये पानी निकाल दिया, ये ट्यूब में निकाल दिया, तो क्या होगा, ये छेद बंद हो जाएगा तो वापस पानी जमा होगा. मतलब एलोपैथी में 100% साइनस के लिए इलाज नहीं है. लेकिन जलनीति कपालभाती करेगा तो ये दरवाजा कभी बंद नहीं होगा, उसको कभी भी साइनस की तकलीफ नहीं होगी. तो ये फायदा हमें जलनीति से होता है. सो जलनीति करेंगे तो पहले ये म्यूकस मेम्ब्रेन सूजन कम हो जाएगी, उसका फंक्शनिंग बराबर रहेगा. और कपालभाति करने से जब इसके ऊपर रबिंग होता है तो इट अगेन बिकम स्ट्रांग एंड इट विल नॉट बी अफेक्टेड बाय द वायरस विच इज कमिंग इन. सो ये फायदे हम जलनीति से होते हैं. अभी दूसरी कपालभाति मोस्ट इम्पॉर्टेंट. इसमें क्या करते हैं हम, नॉर्मल इनहेलेशन, फोर्सफुल एक्सहेलेशन. इससे क्या होता है, अभी इसके पहले हम थोड़ी श्वसन संस्था एनाटॉमी समझा लेंगे. ये नासिका से शुरू होती है, ये फैरिंग्स है गला, फिर ये ट्रेकिया है, और छाती के मध्य में आने के बाद इसके दो ब्रांचेस होते हैं, उसके और ब्रांचेस होते होते ये ब्रांचेस होते हैं, और आखिर ये वायुकोश है. कितने वायुकोश है, मिलियंस ऑफ वायुकोश आर देयर. यदि हम इनको बाहर निकालेंगे, लंबी लाइन करेंगे, तो कम से कम 2-4 किलोमीटर हो जाएगी. समझो दोनों फेफड़े छाती के पिंजरे के बाहर निकालेंगे, उसमें हवा भरते जाएंगे, तो कितनी भर सकते मालूम है, हाफ द टेनिस कोर्ट. इतनी क्षमता का फेफड़ा हमारे 1.5 फीट छाती में रखा है. ये श्वास नलिका के अंदर एक पतला सा आवरण होता है, उसको कहते हैं म्यूकस मेम्ब्रेन. ये क्या करती है, 24 घंटे में 1 लीटर पानी तैयार करती है. ये क्या काम करती है, जो हवा हम अंदर लेते हैं वो शुष्क होगी तो उसको गीला करने का काम करती है. दीज आर द सीलिया, हेयर लाइक प्रोजेक्शन. ये क्या काम करते हैं, जब हम सांस भरते हैं, हम रास्ते से चलते हैं, सांस भरते हैं तो वहां पे काफी डस्ट पार्टिकल रहते हैं, तो सब अंदर जाएंगे. एक साल जो बिल्डिंग के वहां पे काम करता है वो क्या करेगा, हर समय डस्ट पार्टिकल अंदर जाते तो एक साल में उसके फेफड़े मिट्टी के भरे थैले हो जाएंगे. लेकिन ऐसे होता है क्या, नहीं होता है. क्यों, क्योंकि ये जो सीलिया हेयर लाइक प्रोजेक्शन, ये जो सांस लेते हैं उसमें जो धूलि के कण है वो यहीं पे अटक जाते हैं, और बिकॉज ऑफ द एस्केलेटिंग स्वीपिंग एक्शन उनको बाहर फेंका जाता है, अंदर जाने नहीं देता. तो ये महत्वपूर्ण काम सीलिया करती है. ये फेफड़ा है, जब हम आराम से सांस भरते तो ये जो डायफ्राम है छाती और पेट विलग करने वाला, ये 1 सेंटीमीटर नीचे आता है. जोर से सांस भरेंगे तो 7 सेंटीमीटर नीचे आएगा. जितना ज्यादा पर्दा नीचे आएगा उतनी ज्यादा जगह मिलेगी, उतना ज्यादा हम सांस भर सकेंगे. अब ये थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, आप आराम से बैठे कितना सांस भरते हैं, 500 ml सांस भरते हैं, 500 ml सांस छोड़ते हैं. यदि हम जोर से सांस भरेंगे तो हम कितना सांस भर सकते हैं, 3500 ml सांस भर सकते हैं. यदि हम जोर से सांस भर के जोर से छोड़ेंगे तो कितना भर सकते हैं, 4600 ml, दैट मीन्स 4600, दैट इज कॉल्ड वाइटल कैपेसिटी. हमने सांस भरा और छोड़ दिया नॉर्मली तो पूरे फेफड़े खाली होते क्या, नहीं, कम से कम 2300 ml हवा रहती है. यदि हम जोर से सांस छोड़ा फिर भी 1200 ml हवा रहती है, मतलब हमारे फेफड़े पूरी मात्रा में खाली नहीं होते, उसमें हवा होती है, और हर श्वास प्रश्वास के समय हवा का लेन देन होता है. अभी एक आधा सदग्रस्त जो दिन भर बैठा काम करता है, सेडेंटरी जॉब करता है, वो क्या करेगा, सिर्फ 500 ml सांस भरेगा, 500 ml सांस छोड़ेगा, मतलब उसके वायुकोश फिर इतना ही खुलेंगे, बंद होंगे. ऐसे आदमी को आपने कहा कि जाओ दौड़ के बस पकड़ो तो दौड़ने लगता है तो उसको दम लगता है. या आपको भी अनुभव होगा, आपका कॉलेज खत्म हो गया, आप बाहर निकलते हैं घर जाने के लिए और बस स्टॉप की तरफ जाते रहते गप्पे मारते मारते, और सडनली आपको अरे बस आ गए बस आ गए, तो आप क्या करते, दौड़ने लग जाते. फिर कोई बस पकड़ लेते और कोई क्या होता, जाओ मैं अगले बस से आता हूँ. ऐसा क्यों होता है, जब हम दौड़ते हैं तो स्नायु ज्यादा काम करते हैं, जब स्नायु ज्यादा काम करते हैं तो उसको ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत, कैसी पूरी होगी, हम ज्यादा सांस भरेंगे तो. लेकिन ये बैठा काम करने वाला, इसके वायु को सिर्फ 500 ml हवा लेने के लिए खुलते, उससे ज्यादा नहीं खुलते. अभी दौड़ रहा है, डिमांड बढ़ गई है, लेकिन वायुकोश बोलते हमको आदत नहीं, हम इतने काम कर सकते. तो ये वायुकोश की क्षमता बढ़ाने के लिए हम कपालभाति करते हैं. अभी कपालभाति करने से जो कोरोना के संबंधी जो 2-3 फायदे, ऐसे तो 16 फायदे, तो 2-3 बताएगा मैं. अभी सांस भरा छोड़ा, भरा छोड़ा, जब हम फोर्सफुल एक्सहेलेशन करते हैं तो इस मार्ग में जो भी कुछ
धूलि के कण होंगे, डस्ट पार्टिकल्स होंगे, बाहर फेंक जाएंगे। यदि बाहर फेंके गए तो रहेंगे नहीं, रहेंगे नहीं तो उसमें धूलि के कण में क्या है, रोग जंतु है कि नहीं, तो वो भी बाहर फेंके गए। यदि वो बाहर फेंके गए तो यहाँ रहेंगे नहीं, रहेंगे नहीं तो बढ़ेंगे नहीं, बढ़ेंगे नहीं तो हमें इस मार्ग में कहीं भी बीमारी होने की आशंका नहीं रहेगी। समझो बाय चांस कुछ रोग जंतु यहाँ पे चिपक के रह गए तो उनको बढ़ने के लिए पोषक वातावरण क्या है? आप घर के सामने सब साफ सफाई करते हो, वहां पे मच्छर होते हैं क्या? मच्छर कहाँ पे होते? घर के पिछवाड़े में जहाँ पे ड्रेनेज पाइप फूटा होगा। उसी प्रकार यहाँ पे धूलि के कण और पानी, इसका मिक्सचर इज अ फेवरेबल एटमोस्फियर। अभी हम कपालभाती कर रहे, धूलि के कण बाहर फेंके गए तो एक नंबर एटम कम हो गया। दूसरा एटम क्या था? पानी। मैंने बताया था 24 घंटे में 1 लीटर पानी तैयार होता है। आधे से ज्यादा पानी हम जो सांस अंदर लेते हैं, शुष्क होगी हवा तो उसको गीला करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बचा हुआ पानी वहीं पे डटा रहा तो धूलि के कण के साथ मिक्सचर करके पोषक वातावरण बनाएगा। लेकिन कपालभाती उज्जय करने से ऊर्जा निर्मित होती है, ऊर्जा निर्मित होने से जो बचा हुआ पानी बाहर फेंका जाता है तो फेवरेबल एटमोस्फेयर नहीं रहता है, फेवरेबल एटमोस्फेयर नहीं रहेगा तो रोग जंतु नहीं बढ़ेगा। तो ये फायदा हमें कपालभाती करने से होता है। और एक फायदा इसमें से, हम कपालभाती कैसे करते हैं? नॉर्मल इनहेलेशन, फोर्सफुल एक्सहेलेशन। जब फोर्सफुल एक्सहेलेशन करते हैं तो ये पूरी जो श्वास नलिका का आवरण है यहाँ से लेके तो नासिका तक पूरा साफ सफाई हो जाता है। यदि पूरा साफ सफाई हो गया तो ये म्यूकस मेम्ब्रेन के नीचे क्या है? रक्तवाहिनी। रक्तवाहिनी में क्या है? ब्लड है। ब्लड में क्या है? WBC है। WBC क्या काम करते हैं? रोग जंतु मारने का काम करते हैं, उसको कहते हैं फैगोसाइटिक एक्शन। यदि ये पूरी तरह से साफ सफाई हो गया है तो यहाँ पे जो ब्लड है उसमें जो WBC है, सफेद रक्त पेशी है, वो जो वायरस, कोरोना वायरस है उसको मार देगा, तो वायरस रहेगा नहीं, तो हमें तकलीफ नहीं होगी। तो ये फायदा हमें कपालभाती करने से होता है। वैसे तो इसके मैं 16 फायदे दिए है, अभी समय नहीं इसलिए उसके बारे में नहीं बताता हूँ। उज्जयी, अभी कपालभाती किया हमने, फेफड़े के नीचे के हिस्से में कफ है लेकिन वो बाहर नहीं निकलता, वो उज्जय से निकलेगा। उज्जय से क्या होता है? घर्षण युक्त श्वास प्रश्वास होता है। घर्षण युक्त श्वास प्रश्वास होने से, अभी ये श्वास नलिका का अंदर का छेद है, ये दमा के पेशेंट में या कोरोना के पेशेंट में यहाँ पे सूजन आ जाएगी तो ये रास्ता छोटा हो गया। अभी जो वो सांस भरता है तो उसको एटमोस्फेरिक प्रेशर की वजह से हवा अंदर चली जाएगी, लेकिन जब वो सांस छोड़ता है उसको प्रेशर नहीं रहता है तो ये छोटे दरवाजे से बाहर आने के लिए उसको झगड़ना पड़ता है, इसलिए सूं सूं आवाज आता है। लेकिन यदि उज्जयी का अभ्यास करेगा तो ये सूजन निकल जाएगी, सूजन निकल गई तो फिर उसको सांस लेने में दिक्कत नहीं आएगी। तो ये फायदा हमें उज्जयी करने से होता है। फिर ओंकार गायत्री के बारे में हमने बताया, गायत्री का उच्चारण, ये गायत्री मंत्र जो है यहाँ पे ऊपर लाइन है, यहाँ पे नीचे लाइन है। यहाँ पे ऊपर है इसका मतलब ये शब्द ऊपर उठाना है, नीचे मतलब उसको स्ट्रेच करना है। एक बार कहते बताता हूं मैं, ओम भूर्भुव स्वः, ओम तत्सः वितुर्वरेण्यम भर्गो, दे के नीचे लाइन, देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात। इस प्रकार हमें उसका उच्चारण करना है। तो अभी फिर वापस हम आते हैं कि योगा की ट्रीटमेंट करो मान कैसी होती है। तो स्वामी कुवलानंद जी हैज सेड, एवरीपैथी हैज गॉट इट्स ओन लिमिटेशंस, सिमिलरली योगा टू, नो पैथी वर्क्स इन एक्यूट कंडीशन एक्सेप्ट एलोपैथी। तो इसका हम ध्यान रखेंगे तो हम सही ढंग से इलाज कर सकते हैं। योगा इज नॉट यूजफुल इन एक्यूट कंडीशन, सो कैनॉट बी गिवन टू पेशेंट्स विद सीवियर सिम्टम्स। अभी योगा कैन बी एज ए प्रिवेंटिव, क्यूरेटिव, एडजुएंट एंड पैलिएटिव। अभी प्रिवेंटिव कैसा? अभी ये सब क्रिया हम रोज करेंगे, अभ्यास करेंगे तो हमें कोरोना होगा ही ना, सो दिस इज अ प्रिवेंटिव। क्यूरेटिव कहाँ पे? अभी जो आइसोलेशन में है, विलगीकरण, जैसे क्वारंटाइन में है, आइसोलेशन में है, इनको हम योगा दे सकते हैं। असिम्टोमेटिक, अभी आपने पेपर में या टीवी न्यूज पे सुनते हो कि पॉजिटिव है लेकिन सिम्टम नहीं है उसको, कोरोना पॉजिटिव है, सो दे आर असिम्टोमेटिक, तो ये लोग भी योगा कर सकते हैं ताकि जो कुछ कोरोना वायरस गए वो बाहर निकल जाएंगे। फिर सिम्टोमेटिक, अभी जिनको सिम्टम्स है, लक्षण है, अभी इसमें हम दो चीज करते हैं, एक माइल्ड सिम्टम्स एंड सीवियर सिम्टम्स। माइल्ड सिम्टम्स मीन्स ठीक है, थोड़ा सर्दी जुकाम है, एडमिट किया है, उसको इलाज चल रहा है, तो उसको हम योगा दे सकते हैं। लेकिन जो सीवियर है इनको हम योगा नहीं देंगे। इतना यदि हम ध्यान में रखेंगे तो योगा कोरोना में कैसे मदद करते हो आपको समझ में आएगा। अभी व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ कोरोना? हम सब क्या भुगत रहे? लॉकडाउन।
we took it as a punishment. But by whom? Is it by health department, government? हम ऐसे बोलते ना, गवर्नमेंट ने मैं लॉकडाउन लगा दिया, हम बैठे अपने घर में, मैं ढाई महीने से मैं घर के बाहर नहीं गया. इट इज नॉट बाय हेल्थ डिपार्टमेंट और गवर्नमेंट, इट इज बाय नेचर. व्हाई? बिकॉज वी हैव गॉन अगेंस्ट नेचर. निसर्ग के नियमों के विरुद्ध हमने काम किया, इसलिए हमने उसने हमको फटका दिया. व्हाट आर द इफेक्ट्स ऑफ द लॉकडाउन? इनफ टाइम टू डू समथिंग फॉर हेल्थ. हम घर में बैठे हैं ना, तो अभी रोज, अभी मेरी हालत देखो, मैं जब से घर में हूँ तब से मेरा 2 घंटा रोज बराबर योगा होता है. नहीं तो क्या होता था, जब काम पे रहते थे तो हफ्ते में 2 दिन, 2-3 दिन तो टांडी हो जाती थी और बाकी दिन 45 मिनट्स, 1 आवर. लेकिन 15 मार्च से आज तक 2 घंटे से 1 मिनट भी कम नहीं हुआ है. तो उससे क्या होगा, तुम्हारी हेल्थ अच्छी हो जाएगी. ईटिंग होमली फूड, घर में खाना खा रहे तो सेटिस्फैक्शन टू बोथ. आपकी घरवाली खाना बनाती है प्यार से तो उसको भी सेटिस्फेक्शन मिलता है कि वाह, मैंने बनाया और इन्होंने गरम गरम खाया, ये सेटिस्फेक्शन मिलता है. आयुर्वेद शास्त्र कहता है ना, वाग्भट का आपने पढ़ा होगा, तो उसमें बोलता है 48 मिनट्स में जब खाना बनता है तो उसके 48 मिनट्स में खाना चाहिए, तभी उसका फायदा मिलता है. तो वो तो तुरंत बनाए के खाते हैं, तो दोनों को सेटिस्फेक्शन है. एबल टू स्पेंड इनफ टाइम विद द फैमिली मेम्बर्स. जो संडे फादर रहते थे, सवेरे 7 बजे गए, रात में 10 बजे आए, तो फैमिली के साथ टाइम नहीं दे सकते, तो अभी यू आर एबल टू गिव टाइम. फिर एबल टू नर्चर अनफुलफिल्ड हॉबीज. मुझे पेंटिंग करने का बहुत शौक था, मुझे किताब पढ़ने का है, ऑफिस की वजह से टाइम नहीं मिलता था, नाउ यू आर एबल टू डू इट. सो दीज आर द इफेक्ट्स ऑफ लॉकडाउन. बेनिफिट्स ऑफ लॉकडाउन, टेकन बैक नियर नेचर. जो हम रोज बाहर घूमते थे, रोज होटल में जाते थे, बंद कर दिया ना सबका होटल, घर में बैठो चुपचाप, घर से बाहर जाने का नहीं. तो ही हैज टेकन टू नियर द नेचर. इनडायरेक्टली गिवन मैसेज, फॉलो द नेचर. निसर्ग को फॉलो करो, निसर्ग के नियमों को फॉलो करो, उससे दूर मत जाओ. वी आर ऑल मैच्योर्ड इंटेलिजेंट पीपल ऑफ इंडिया. व्हाई वी नीड टू बी पनिश्ड? रिवर्ट बैक टू नेचर, फॉलो द नेचर. देर आर नथ, दीज आर नथिंग बट ओल्ड इंडियन ट्रेडिशन ऑफ योगा. ओल्ड इंडियन ट्रेडिशन is a yoga which is today's need and going to be tomorrow's culture. So now whole world is ready to follow the this culture. Jo pehle shake hand karte the aur hum aisa namaskar karte the to haste the, abhi wo log bhi kar rahe hain na namaskar, haath nahi mila rahe. Aur wo log bhi abhi chikitsa kar rahe ki Indian tradition kya hai, khane ki aadatein kya hai, rehne ki aadatein kya hai. They are trying to learn Indian culture. So trying to learn it and implement it. And हम क्या कर रहे हैं, हम पाश्चिमात्य लोगों का अनुकरण कर रहे हैं. तो ये छोड़ दो, फॉलो द नेचर. डू यू नीड टू बी पनिश्ड अगेन एंड अगेन? बार बार आपको पनिशमेंट चाहिए क्या? नहीं ना. सो वी विल फॉलो द नेचर. निसर्ग का नियमों का पालन करेंगे और हम स्वास्थ्यपूर्ण रहेंगे. एक जाते जाते एक दोहा बताता हूं मैं, कभी सूरदास का. उन्होंने कहा था, रे मन धीरज क्यों न धरे, रे मन धीरज क्यों न धरे, सवत 2000 के बाद ऐसा योग परे. 2000 साल के बाद ऐसा समय आने वाला है. कैसा? पूर्व पश्चिम दक्षिण उत्तर 14 काल फिरे. आ गया है समय. वो सुनने वाला हैरान हो गया, उसको लगा यदि ऐसा होगा तो पृथ्वी के ऊपर हाहाकार मच जाएगा. अभी मच गया है ना, सब जगह कोरोना का कहर मचा है. सुनने वाला हैरान हो गया. कभी सूरदास बेचारे अंधे थे, लेकिन उनको 400 साल के बाद क्या होना उसका पता था. उन्होंने कहा, काल व्याल से वही बचेगा जो स्वयं का ध्यान करेगा, सांस की रफ्तार को नियंत्रित करेगा. यह है हरि की लीला, टाले नहीं टले, ये तो होने वाला है. लेकिन यदि हमें उससे बचना है तो हमारे श्वास की गति को नियंत्रित करना है, और इस श्वास की गति को नियंत्रित करने का शास्त्र मतलब योग शास्त्र है. और इसलिए इसका महत्व जानो. मैं मेरे जनरल लेक्चर्स में एक ऐसा ही उदाहरण देते रहता हूँ, यहाँ पे भी दे देता हूँ. दिन में 24 घंटे, आपके 16 में कितने घंटे मालूम नहीं, मुझे ज्यादा होंगे तो बता दो मुझे. 23 घंटे कुछ भी करो, 1 घंटा योग के लिए दो. यदि 1 घंटा योग का अभ्यास करेंगे तो आप बीमार नहीं होंगे. बीमार नहीं होंगे तो यू विल बी हेल्दी मैन. इफ यू आर हेल्दी यू विल नॉट विजिट डॉक्टर. तो डॉक्टर के पास गए नहीं, मेडिसिन का खर्चा नहीं हुआ, तो पैसा बच गया. 20 साल के बाद पीछे मुड़ के देखा, रोज योग करते थे, बीमार नहीं होंगे, तो यू आर ए हेल्दी मैन. और पैसे बच गए, तो यू आर वेल्दी मैन. समझा? सुबोध जी को नहीं समझा लगता, उनको पैसे के भाषा में समझाता हूँ.
महीने में 20,000 कमाते हैं, ये फोर्थ पे कमीशन का पे है, पुराना है बहुत, 15,000 खर्चा करते हैं, 5,000 बचाते, साल में 60,000 हो गया, महीने में 5,000, साल में 60,000, 10 साल में 6 लाख, 20 साल में 12 लाख हो गया। 20 साल के बाद पीछे मुड़ के देखा, रोज योग करते थे, बीमार नहीं हो गए, सो यू आर ए हेल्दी मैन, और 12 लाख रुपए बैंक बैलेंस हो गया, सो यू आर ए वेल्दी मैन। और वही योग नहीं करेंगे तो आज दर्द हो गया, कल पीठ में दर्द हो गया, आज लूज मोशन हो गया, कल बुखार आ गया, फिर आप क्या करोगे? 1 तारीख को पगार होने के बाद, सैलरी मिलने के बाद 2,000 रुपये मेडिकल को बाजू रखेंगे, फिर बच्चे कितने? 3,000, महीने में 3,000, साल में 36,000, 10 साल में 3,60,000, 20 साल में 7,20,000। आज पेट दुखा, कल बुखार आ गया, परसों गर्दन में दर्द हो गया, रोज का रोना थोना, 20 साल के बाद एखादी बड़ी बीमारी ने झटका मारा तो जो 7 लाख बचे थे वो भी खर्चा हो जाएगा, यू विल बी बैंकक्रप्ट एट डेवलप मनी एज वेल एज हेल्थ। इसीलिए योगा का अभ्यास करो, अच्छी आदतें लगा लो, क्योंकि एक बार आदत लग गई तो छूटती नहीं है। आदतों को इंग्लिश में क्या कहते हैं? हैबिट। सी द फन ऑफ द वर्ड हैबिट इटसेल्फ, HABIT। एच निकालो, हैबिट रिमेंस, मतलब अभी आदत है। ए निकालो, बिट रिमेंस, मतलब अभी भी आदत गई नहीं है। बी निकालो, इट रिमेंस, मतलब अभी वो गली में जाके छुपके से सिगरेट पीता है। एंड डू एनीथिंग, हैबिट रिमेंस, मतलब एक बार आदत लग गई तो वो छूटती नहीं है। इसीलिए अच्छी आदतें लगा लो। मैं माँ भगवती को प्रार्थना करता हूँ कि आप सब लोग योग का अभ्यास करेंगे और कोरोना से बचेंगे। योगा करोगे तो कोरोना से बचोगे। हरिओम, थैंक यू वेरी मच। धन्यवाद सर, बहुत ही ग्रेट सेशन लिया सर आपने, और बहुत ही जबरदस्त कॉन्सेप्चुअल सेशन लिया सर, मजा आ गया, बहुत अच्छा बताया सर आपने। टीवी को इडियट बॉक्स कह दिया सर, 21st century को टेंशन सेंचुरी कह दिया सर, बहुत ही अच्छा। वो तो मैं नहीं कह रहा हूँ बस, ये तो ऑफिशियल वर्जन है जी सर, दिस इज ऑफिशियल वर्जन। 21st century इज कॉल्ड सेंचुरी ऑफ टेंशन जी, बढ़िया सर, बहुत। दैट इज व्हाई द डिजीजेस कॉज्ड बाय द अदर साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर्स जी, एग्जैक्टली सर, एग्जैक्टली। यू शेयर सर द कॉन्सेप्ट ऑफ चक्रास एंड देयर साइंटिफिक एस्पेक्ट, आपने बहुत अच्छा बताया सर। कोरोना वायरस का इन्फेक्शियस रूट क्या है, इन्फेक्शियस रूट हमें जानना बहुत जरूरी है सर। साइंस ऑफ जलनीति, साइंस ऑफ डिफरेंट योगिक प्रैक्टिसेस, हाउ टू चेंट गायत्री मंत्र, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सर। हम सभी लोग गायत्री जप करते हैं, लेकिन उसका सही वे ऑफ चैंटिंग बहुत कम लोगों को पता है। थैंक यू सर। एंड पॉजिटिव इफेक्ट्स, ये बहुत कम लोग सर एक्सप्लेन कर रहे हैं, द पॉजिटिविटी एंड द बेनिफिट्स ऑफ लॉकडाउन विच यू एक्सप्लेन ओवर अस, तो थैंक यू सर। और बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने हमारा सेशन ज्वाइन किया रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करके, और बहुत अच्छा सेशन लिया, काफी सारे पार्टिसिपेंट्स अपने साथ, लगातार मैसेज चल रहा था सर, नाइस सेशन।